Assalamualaikum viewers, welcome to my YouTube channel, welcome to Product Encyclopedia चैनल। और आज मैं एक नए प्रोडक्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जो प्रोडक्ट आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है 2-in-1 USB केबल। और ये एक बहुत अच्छी USB केबल है जो कि आपको मिनीसो से मिल रही है, मिनीसो पाकिस्तान से। और ये आप जैसे कि देख रहे हैं इस पर भी मैंशनड है। ये आईफोन के लिए भी यूज़ होती है, आईपैड के लिए भी यूज़ होती है, आईपॉड्स के लिए भी यूज़ होती है। और ये एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। और इसकी जो ये फास्ट चार्जिंग केबल है 2.4 एम्पियर की, और 1 मीटर इसकी लेंथ है, यानी कि रीजनेबल लेंथ है इसकी वायर की। डबल चार्जिंग पोर्ट है इसमें एक एंड्रॉयड का भी काम आपको दिखा देगा ये, और ऑन द अदर हैंड ये आपको आईफोन का भी काम दिखाएगा। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि क्या चीज़ है। इसको अनबॉक्स करता हूँ। बड़ी इजी सी पैकिंग है इसकी, आसानी से प्रोडक्ट निकल आता है। और ये देखें, काफ़ी इसका मटेरियल भी मुझे अच्छा लग रहा है देखने में। काफ़ी फ्लेक्सिबल सा मटेरियल है। इन्होंने इसको ये भी एक क्लिप सा भी दिया है कि आप इसको ज़रूर संभाल के रखें। बल्कि इसके साथ ही इन्होंने अटैच किया हुआ है, जब आपने इसको बंद करना हो तो आप इस तार को मोड़ के इसके साथ बंद कर सकते हैं। इसकी ख़ास बात यह है कि एक तो चले यहाँ से तो ये प्लग इन होगा, इस जगह से इसने प्लग इन होना है जो इसका डॉक्टर उसके साथ। लेकिन जो उसका दूसरा एंड है इस पर डबल ऑप्शन हैं। ये आपको एंड्रॉयड का काम दे सकती है और ये आपके आईफोन की है। तो दो आप इसको इसमें डालेंगे तो ये देखें, ये एक चीज़ बन गई और ये इस तरह से आपके सेल फोन में लग सकता है। और एक अच्छा प्रोडक्ट है, मैंने सोचा कि मैंने लिया था मैं आपसे शेयर करूं। और क्योंकि मैं पहले भी वाला प्रोडक्ट यूज़ कर चुका हूं तो इसकी काफ़ी फास्ट चार्जिंग है। और ये लेने के बाद मुझे ऐसे फील हुआ जैसे मेरे पास कोई ओरिजिनल तार हो। तो ये आप ज़रूर इसको प्रोडक्ट को देखें। अगर आपको पसंद आया हो तो ज़रूर ख़रीदिएगा। कमेंट्स में भी अपने ज़रूर कमेंट्स दीजिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सी यू अंटिल नेक्स्ट टाइम। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।